खूब लड़ी मर्दानी वो तो छांसी वाली रानी थी डायन भी कहते हैं उसको कोई कोई हत्यारे उसे देखना किन्तुन ऐसी गलती तुम करना प्यारे कोयल काली है पर मीठी इसकी बोली लिट्रेचर का डोज हर रोज में आज का डोज सुबद्रा कुमारी चोहान की तीन कविताएं सिंगा सन हिल उठे राजवशों ने भिकुटी तानी थी बूढे भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी गुमी हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी चमक उठी संसत्तावन में वो तलवार पुरानी थी पुंदेले हर बोलो के मुह हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मर्दानी वो तो छासी वाली रानी थी कानपुर के नाना की मुख बोली बहन छबीली थी लक्ष्मी बाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी नाना के संग पगती थी वह नाना के संग खेली थी परची ढाल क्रिपाल कटारी उसकी यही सहेली थी बीर शिवाजी की गाथाएं उसको याद जबानी थी बुंदेले हर बोलो के मुह हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वो तो छासी वाली रानी थी लक्षमी थी या दुरगा थी वह स्वयम बीरता की अवतार देख मराठे पुलकित होते उसकी तलवारों के बार नकली युद्ध विहु की रचना और खेलना खूब शिकार सैन घेरना दुर्ग तोड़ना ये थे उसके प्रियखिलवार महराष्ट कुल देवी उसकी भी अराध्य भवानी थी उन देले हर बोलों के मुह हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वो तो जहासी वाली रानी थी हुई वीरता की वैभव के साथ सगाई जहासी में प्याह हुआ रानी बनाई लक्षमी पाई जहासी में राज महल में बजी बधाई खुशियां चाईं चासी में, सुघट बुंदेलों की विरुदावली सी वह आई थी चासी में, चित्रा ने अर्जुन को पाया, शिव को मिली भवानी थी, बुंदेले हर बोलों के में हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो चास वाली रानी थी, उदित हुआ सौभाग्य, मुदित महलों में उजियाली च्छाई, किन्तु काल गती चुपके चुपके काली घटा घेर लाई, तीर चलाने वाले कर में उसे चूणिया कब भाई, रानी विदवा हुई हाए, विधी को भी नहीं दया आई, निसंतान मरे राजाजी, रानी शोक समानी थी, गुंदेले हर बोलों के मुह, हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मरदानी वो तो चासी वाली रानी थी, बुझा दीप जहासी का तब डलहौजी मन में हर्शाया, राज्य हलक करने को उसने ये अच्छा वसर पाया, फौरन फौजें भेज दुर्ग पर अपना जण्डा फहराया, लावारिस का वारिस बनकर प्रिटिश राज्य जहासी आया, अश्रुपूर्ण रानी ने देखा जहासी हुई विरानी थी, उन देले हर बोलो के मुह, हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मतानी थी, जहासी वाली थी, मुझे कहा कविता लिखने को, लिखने में बैठी ततकाल, पहले लिखा जलिया वाला, कहा की, बस, हो गए निहाल, तुम्हें और कुछ नहीं सुचता, ले देकर वही खुनी बाग, रोने सब क्या होता है, धुल न सकेगा उसका दाग, भूल उसे, चल हसो, मस्त हो, मैंने कहा, धरो कुछ धीर, तुमको हसते देख कही, फिर फायर करें न डायर वीर, कहा, न मैं कुछ लिखने दूँगा, मुझे चाहिए प्रेम का था, मैंने कहा, नवेली है, वह रम में वदन है, चंद्र यथा, अहा, मगन हो उचल पड़े वे, मैंने कहा, बड़ी बड़ी सी भोली आँखें, केश पाश ज्यों काले सां, भोली भाली आँखें देखो, उसे नहीं तुम रुलवाना, उसके मुझे से प्रेम भरी कुछ मीठी बतिया कहलाना, हाँ, वो रोती नहीं कभी भी, और नहीं कुछ कहती है, शून्य द्रिष्टी से देखा करती, खिन्न मन्नसी रहती है, करके याद पुराने सुख को, कभी क्रोध में भरती है, भैसे कभी काप जाती, कभी क्रोध में भरती है, कभी किसी की और देखती नहीं दिखाई देती है, हसती नहीं किंतु चुपके से, कभी कभी रो लेती है, ताजे हलदी के रंग से कुछ पीली उसकी सारी है, लाल लाल से धब्बे है कुछ, अथवा लाल किनारी है, उसका छोर लाल संभव है, होवह खुनी रंग से लाल, है सिंदूर बिंदु से सजती, जब भी कुछ-कुछ उसका भाल, अबला है, उसके पैरों में बनी महावर की लाली, हातों में महदी की लाली, वह दुखिया भोली भाली, उसकी बाग की और शाम को जाती हुई दिखाती है, प्राता काल सुर्योदय से पहले ही फिराती है, लोग उसे पागल कहते हैं, देखो, तुम न भूल जाना, तुम भी उसे न पागल कहना, मुझे कलेश मत पहुचाना, उसे लोटती समय देखना, रम में वदन पीला पीला, साड़ी कावह लाल छोर भी, रहता है बिल्कुल गीला, डायन भी कहते हैं, उसको कोई कोई हत्यारे, उसे देखना, किन्तुन ऐसी गलती तुम करना प्यारे, बाई और हिर्दय में उसके कुछ-कुछ धड़कन दिखलाती, वह भी प्रति दिन करम-करम से कुछ धीमी होती जाती, किसी रोज संभव है, उसकी धड़कन बिल्कुल मिट जावे, उसकी भोली-भोली आँखें भाए, सदा को मूद जावे, उसकी ऐसी दशा देखना, आँसू चार बहा देना, उसके दुख में दुखिया बन कर, तुम भी दुख मना लेना। बहुत दिनों के बाद, आज फिर इस टाली पर आई हूँ, क्या गाती हो किसे बुलाती, पतला दो कोयल गानी, प्यासी धर्ती देख मांगती, हो क्या मेगों से पानी हूँ, कोयल यह मिठास क्या तुमने, अपनी मा से पाई है, माने ही क्या तुमको मीठी बोली ये सिखला है, डाल डाल पर उड़ना गाना, जिसने तुम्हें सिखाया है, सबसे मीठे मीठे बोलो, ये भी तुम्हें बताया है, बहुत फली हो तुमने मा की बात सदा ही माने, इसलिए तो तुम कहलाती हो सब चिडियों की राने, लिट्रेचर का ये डोज कैसा लगा? हमें बताएं, प्रोच साहित करें, कॉमेंट करें, लाइक, शेर, सबस्क्राइब करें